मॉर्निंग मेरे भाइयों। आज रक्षाबंधन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। मैं मॉर्निंग में सुबह सुबह टहलने आया हुआ हूँ और यहाँ पर आप कुछ इस तरह के नज़ारे मेरे गांव के देख सकते हैं। राखी की डोर है प्यार का एहसास, भाई बहन का रिश्ता है कुछ खास। राखी की डोर है प्यार का एहसास, भाई बहन का रिश्ता है कुछ खास। अरे दूरी हो चाहे कितनी बीच में, दूरी हो चाहे कितनी बीच में, दिल से दिल का है अटूट विश्वास। धन्यवाद मेरे भाइयों।